ओ हेलो बच्चों। अरे देखो, आज तो बच्चों देखो मिनी ट्रैक्टर आया है जंगल में। और देखो बच्चों, अरे ये तो अपनी ट्रॉली के साथ आया है बच्चों। अरे वाह। और देखो बच्चों, ये क्या? अरे ये देखो बच्चों, हरा वाला ट्रैक्टर तो अपने साथ देखो अपने टीम का येलो वाला ट्रैक्टर भी लाया है। अरे वाह। और देखो बच्चों, ये क्या? अरे ये भी देखो बच्चों अपना ट्रॉली साथ लेकर आया है जंगल में। और देखो बच्चों, अरे ब्लैक वाला ट्रैक्टर। अरे बच्चों देखो, ट्रैक्टरों की टीम के साथ ब्लैक वाला ट्रैक्टर भी आया है। अरे वाह। और देखो बच्चों, ये क्या? ये भी अपने साथ बच्चों ट्रॉली को लेकर आया है। अरे वाह। और देखो बच्चों, यहाँ पर एक और मिनी ट्रैक्टर, देखो बच्चों आसमानी कलर का। अरे वाह, ये भी आया है बच्चों इनके साथ में। और देखो बच्चों, ये क्या? ये भी अपने साथ जंगल बच्चों ट्रॉली लेकर आया है। और देखो बच्चों, अरे रेड कलर का मिनी ट्रैक्टर, ये भी अपने साथ में बच्चों देखो एक रेड कलर का ट्रॉली लाया है। अरे देखो बच्चों, यहाँ तो पूरा ट्रैक्टर टीम आया हुआ है जंगल में अपनी ट्रॉलियों के साथ में। अरे ये तो बच्चों मिट्टी लेने के लिए आए हैं, फावली तो लेकर ही नहीं आए। अब बच्चों इन ट्रॉलियों में मिट्टी कैसे भरें? अरे बच्चों देखो, ट्रैक्टरों की छत पे तो फावले धरे हुए हैं। अरे वाह, ट्रैक्टर तो बच्चों अपनी छत पर फावले धर कर लाए हैं मिट्टी भरने वाले। बच्चों देखो, अब हम चलो इनमें मिट्टी भरते हैं सभी में, क्योंकि बच्चों फावले देखो ट्रैक्टर साथ में लाए हैं। अरे वाह। देखो बच्चों, पहले हम इस वाले ट्रैक्टर में मिट्टी भरेंगे। आ जाओ ट्रैक्टर, बहुत बढ़िया। और बच्चों इसका ट्रॉली जोड़ेंगे, ये देखो। अरे बहुत बढ़िया, चलो चलो फावले से मिट्टी का खुदाई करके मिट्टी भर देंगे। बहुत बढ़िया। अरे जाओ ट्रैक्टर, जाओ तुम अपना मिट्टी को लेकर जाओ। अरे वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर तो गया मिट्टी को लेकर के। अरे बहुत बढ़िया। अब तो देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर का बारी है। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम्हारे छत के ऊपर से हम फावले को उठाते हैं, ये देखो। बहुत बढ़िया। और आ जाओ ट्रैक्टर तुम भी, देखो तुम्हारा ट्रॉली को हम जोड़ते हैं। अरे बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, इसमें भी मिट्टी भरेंगे। अरे बहुत बढ़िया। और भरेंगे। वाह, ये भर गया बच्चों, देखो ट्रैक्टर का ट्रॉली पूरा भर दिया हमने। चलो ट्रैक्टर, तुम भी जाओ मिट्टी को लेकर। अरे बहुत बढ़िया बच्चों, गया एक और ट्रैक्टर। अरे बच्चों ब्लैक वाले ट्रैक्टर का बारा है। चलो चलो, अब इसकी छत से बच्चों फावले को उतारते हैं। वाह। और चलो ट्रॉली को जोड़ते हैं बच्चों ट्रैक्टर में। चलो चलो ट्रॉली को जोड़ देंगे बच्चों। अरे बहुत बढ़िया। और मिट्टी का खुदाई करके मिट्टी भर देंगे। वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, देखो ये भर गया मिट्टी। अरे ट्रैक्टर, जाओ तुम भी चले जाओ मिट्टी को लेकर। बहुत बढ़िया बच्चों, एक और ट्रैक्टर गया। चलो चलो येलो वाले ट्रैक्टर का बारी आ गया बच्चों। फावले को छत से नीचे उतारते हैं बच्चों। बहुत बढ़िया। और देखो इसका ट्रॉली जोड़ देंगे। वाह, ये जोड़ दिया बच्चों देखो ट्रॉली को। अब चलो मिट्टी भरते हैं बच्चों इसमें। अरे बहुत बढ़िया, ये देखो। वाह, ये भर दिया बच्चों हमने मिट्टी को। जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ तुम भी मिट्टी को ले जाओ। अरे बहुत बढ़िया बच्चों। चलो अब तो बच्चों ग्रीन वाले ट्रैक्टर का बारी है। चलो फावले को उतारते हैं बच्चों। बहुत बढ़िया। चलो ट्रैक्टर, तुम्हारा मैं ट्रॉली जोड़ देता हूँ।
अरे वाह, ये जोड़ दिया बच्चों ट्रॉली। और मिट्टी का खुदाई करके मिट्टी भर देंगे बच्चों ट्रॉली में। अरे वाह, बहुत बढ़िया। जाओ ट्रैक्टर, तुम भी चले जाओ। अरे वाह, देखो बच्चों, पूरा ट्रैक्टर टीम एक साथ मिट्टी लेकर चला गया। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।